ये जो बड़ी सी मशीन आप देख रहे हैं, ट्रेन के एन बॉक्सेस जिनमें कोयला जाता है, कोल ट्रांसफ़र होता है, उसे सेपरेटली ट्रैक पे बीच से 90 डिग्री रोटेट कर देती है और उसका जो पूरा कोयला या मटेरियल है ऐसा वो डंप हो जाता है मशीन के अंदर। इसमें आप देखिए एक नीचे सर्कुलर रैक लगी होती है जो चमक रही है, अब ऊपर आई देखिए येलो आर्म जो है बड़ी सी, उसके नीचे एक सर्कुलर रैक है, वो रैक घूमती है पिनियन से, 3 फेस की मोटर उस